दोस्तों ये है पल्सर एएस 150 का टाइमिंग। इंजन का जो टाइमिंग होता है यहाँ पे आप टी मार्क देख रहे हैं और इसके बगल में एक मार्क है और क्रैंकेस में भी एक मार्क है, उसकी सीध में इसको होना चाहिए। और अगर आप कैम स्प्रॉकेट की साइड से देखें तो सबसे ऊपर जो टी बना हुआ है वो बिल्कुल टॉप में होना चाहिए, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। अगर कुछ इस तरीके से आप टाइमिंग मिलाते हैं तो इसका मतलब है कि आपकी टाइमिंग है जो वो परफेक्ट है। तो इंजन की टाइमिंग इस तरह से मिलाते हैं पल्सर एएस 150 DTSI इंजन का।